दोस्तों भीम के गांव के ऊपर से एक सुंदर सा पतंग जा रहा था। उस पतंग को लेने के लिए भीम के सारे दोस्त लेने भागते हैं। उसे भागते हुए देखकर भीम भी भागने लगता है। आगे सबसे बड़ी दीवार आ जाती है। तभी उस दीवार की वजह से रुक जाते हैं। भीम भी उस दीवार तक पहुंच जाता है। अब भीम उस दीवार को कैसे पार करेगा, जानने से पहले वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर देना। भीम बड़ी तेज गति से भागकर आता है, दीवार के छेद कर भाग जाता है। उसे देखकर सब लोग डर जाते हैं। थोड़ी देर आगे जाने के बाद बड़ा जंगल आ जाता है। जंगल के अंदर शेर रहता है। शेर की वजह से सारे दोस्त भाग जाते हैं और भीम उस जंगल के अंदर घुस जाता है। शेर भीम के साथ क्या करने वाला है, जानने से पहले वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करना और पार्ट 2 देखने के लिए कमेंट में पार्ट 2 जरूर लिख देना।